अस्सलाम वालेकुम वीवर्स। आज जिस वर्ड के बारे में आप सीखेंगे वो है के। के के वर्ड है ये के। साउंड है इसकी क क क क क। कैंगरू कैंगरू कैंगरू। क कैचअप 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 कैचअप। क कैटल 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 कैटल। क की की की। क काइट काइट काइट। क कैटल कैटल कैटल। लफ्ज है ये के। साउंड है इसकी क क की क काइट काइट काइट। क कैटल कैटल कैटल। लफ्ज है ये के। साउंड है इसकी क कैंगरू कैंगरू। क कैचअप कैचअप कैचअप। क कैटल कैटल कैटल। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह आपको अपनी नेमत रहमत बरकत अता फरमाए। अल्लाह हाफिज़।